अगर किस्मत से ही सब कुछ मिलता तो सोने की खान में काम करने वाला सबसे अमीर होता। अगर ऊंचाई से ही ताकत मिलती तो पहाड़ों पर बैठा कबूतर बाज से तेज उड़ता। अगर लहरों में रहने से तैराकी आती तो मछलियां ओलंपिक में गोल्ड जीतती। अगर सूट बूट पहनने से इज्जत बढ़ती तो शतरंज का राजा सबसे बड़ा खिलाड़ी होता। अगर समय बदलने से लोग बदलते तो घड़ी पहनने वाला हर इंसान कामयाब होता। दुनिया में जीते वही हैं जो हालात से लड़ना जानते हैं, बहाने बनाने वाले बस देखते रह जाते हैं। समझ आया तो लाइक और शेयर ठोक दो। जिसने मुझे फॉलो किया है उसका दिल से शुक्रिया, और जो करने की सोच रहा है मुझे फॉलो करके अपना यार बना लो। जिंदगी में